वेल्क्रो कूल शूज़ है, डबल वेल्क्रो में है। ये इसका है, इसकी हील लगभग 2.5 इंच की है। 2.5 mm का पॉलीब्राइड का पतावा है इसका। 1.7 mm की रेक्सीन है। सॉफ्ट पीवीसी दाना है। ये इसका बॉक्स का डिज़ाइन है। ये इस तरीके से बॉक्स में आएगा। साइज सेट इसके छोटा 6-7, फिर 8-10, 11-13, 1-3, 4-5, 6 से 8 और 9 से 11 बड़ा। इस तरीके से साइज सेट है इसके।